नमस्कार, केपी न्यूज के बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं अश्विनी आपके साथ। सबसे पहले सभी देशवासियों को केपी परिवार की ओर से मकर संक्रांति की हार्दिक शुभकामनाएं। आइए एक नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। बीदर में आज श्री शिव योगी सिद्धेश्वर जयंती धूमधाम से मनाई गई। सिद्धरामैया, डीके शिव कुमार, खड़गे इम्फाल में राहुल से जुड़े। हंगल मॉडल पुलिस सिंह मामले को दबाने की कोशिश, पूर्व सीएम बोमे ने लगाया आरोप। कोहरे की वजह से लेट हो रही फ्लाइट को लेकर मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का बड़ा बयान। स्पीकर के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे उद्धव ठाकरे, कहा असली शिवसेना को लेकर दायर की याचिका। अब समाचार विस्तार से। बीदर में आज श्री शिव योगी सिद्धेश्वर जयंतोत्सव बहुत ही धूमधाम से मनाया गया। आज जिलाधिकारी कार्यालय में एडीसी शिव कुमार शिलवंत ने श्री शिव योगी सिद्धेश्वर की प्रतिमा पर माल्यार्पण करके जयंती की शुरुआत की। इसके बाद शहर में एक भव्य जुलूस निकाला गया, जो शहर के विभिन्न क्षेत्रों से बाजे गाजे के साथ रंग मंदिर पहुंचा, जहां मंच कार्यक्रम का आयोजन किया गया। श्री शिव योगी सिद्धेश्वर की प्रतिमा पर माल्यार्पण करके कार्यक्रम को मंत्री रहीम खान ने शुरुआत की। इस मौके पर विधायक डॉ. शैलेन्द्र बेलदारे, नगरसभा अध्यक्ष मोहम्मद गौस, शिवशरणप्पा हुगे पाटिल, सिद्धराम शिंदे सहित समाज के लोग मौजूद रहे। कैमरामैन पप्पू राज का कवरेज। अनेक केरे कटी आ बंजर भूमिय अग्गुंस अल्ली बड़ी बेलस अब नम शिवयोगी सिद्धरामेश्वर अंत सदर्भली नावेलू तक बंधु इवत नावेलू सिद्धरामे नम भवि समाज इवत भवि समाज वड्र समाज अंतिम इन शिवयोगी सिद्धरामेश्वर उसीरी ಉಸಿರಾಗಿ ನಿಂತಿರ್ತಕ್ಕಂತ ಸಮಾಜದ ಯಾವುದಾದ್ರೂ ಇದ್ರೆ ಅದು ನಮ್ಮ ಭೋವಿ ವಡ್ಡರ ಸಮಾಜ ಅಂತಕ್ಕಂತ ಮಾತು ಇವತ್ತು ನಾವು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿದೆ. ಎಂತದೇ ಕಷ್ಟ ಬರಲಿ, ಮಳೆ ಬರಲಿ, ಸಿಡಿಲು ಬರಲಿ, ಗುಡುಗು ಬರಲಿ, ಶಿವಯೋಗಿ ಸಿದ್ಧನ ಸಾದಲ್ಲಿ ಇದ್ರು ಅಂತಕ್ಕಂತ ಕಲಿಂಗ ಯುದ್ಧದಲ್ಲಿ ಕೂಡ ನಮ್ಮ ಭೋವಿ ಸಮಾಜದ ಅನೇಕ ಜನ ವೀರ ಶೂರರು ತಮ್ಮ ಪ್ರಾಣವನ್ನು ತೆತ್ತಿದ್ದಾರೆ ಅಂತಕ್ಕಂತ ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ಇವತ್ತು ನಾವು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಬೇಕಾಗಿದೆ ಬಂಧುಗಳೇ. ಅಂತಹ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಆ ತೆಲುಗಿನಲ್ಲಿ ಬರೆದಿರ್ತಕ್ಕಂತ ಇತಿಹಾಸವನ್ನು ಕನ್ನಡಕ್ಕೆ ಅನುವಾದ ಮಾಡಿರ್ತಕ್ಕಂಥವ್ರು ಯಾರು, ಅದು ಭೀಮ ಕವಿ ಅಂತಕ್ಕಂತ ಒಬ್ಬ ಮಹಾನ್ ಚೇತನ, ಅದನ್ನಕ್ಕಂತ ಮಹಾ ಸಮತಾವಾದಿ ಅದು ಸಿದ್ದರಾಮೇಶ್ವರನಿದ್ದಾರೆ ಅಂತೇಳಿ ಆವಾಗ ಅವ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಯಾರಿಗೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ? ತನ್ನ ಸೋದರ ಮಾವ ಹರಿಹರನಿಗೆ ಹೇಳ್ತಾರೆ. ನಾನು ಬರೆಯುವುದಾದರೆ ಇನ್ನು ಮುಂದೆ ಸಾವರ ಮೇಲೆ ಕೆಡುವವರ ಮೇಲೆ ಅಕ್ಷರ ಬರೆಯೋದಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ತಾನೆ. ಹೆಣ್ಣಿಗಾಗಿ ಸತ್ತವರು, ಮಣ್ಣಿಗಾಗಿ ಸತ್ತವರು, ಇವ್ರ ಮೇಲೆ ನಾನು ಯಾವುದೇ ಪೆನ್ನಿನಿಂದ ಅಕ್ಷರ ಬರೆಯುವುದಿಲ್ಲ. ಇನ್ನು ಬರೆಯುವುದಾದರೆ ಕೇವಲ ಕಲ್ಯಾಣದ ಶರಣರ ಮೇಲೆ ಬರೀತೀನಿ ಅಂತಕ್ಕಂತ ಪ್ರತಿಜ್ಞೆ ಆ ನಮ್ಮ ಹರಿಯರ ಮಾಡ್ತಾನೆ ಬಂದ್ರೆ. ಯಾರು ಕಾಯಕಿಯರ ಮುಂಜಾನೆ ನಡೆದ ಸಂಜೀತನ ಯಾರು ಕಾಯಕ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾರೆ ಅಂತವ್ರಿಗಷ್ಟೇ ಸ್ಥಾನ. 770 ಅಮರಂಗಳಗಳೇನಿದ್ರಲ್ಲ ಅವರೆಲ್ಲ ಕಾಯಕೋಗಿಗಳು. ಅಂಥವ್ರಿಗಷ್ಟೇ ಸ್ಥಾನ ಆ ಒಂದು ಆಗಿನ ಪಾರ್ಲಿಮೆಂಟಲ್ಲಿ ಇತ್ತು. ಅದರಾಗ ಸಿದ್ದರಾಮೇಶ್ವರ ಗುರುಗಳವ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಚರಿತ್ರೆ ಬಾಲ್ಯದಿಂದ ಇಲ್ಲಿಯವರೆಗೆ ಎಲ್ಲ ಸವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ನಮ್ಮ ಹುಗ್ಗಿ ಅಣ್ಣವ್ರು ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ನನ್ನಷ್ಟು ಡೀಪ್ ಹೋಗಲ್ಲ. ಅಷ್ಟೇ, ಈ ಸಮಾಜ ಏನೇ ಕೆಲಸ ಇರಲಿ, ಯಾವುದೇ ಕಷ್ಟ ಇರಲಿ, ಸುಖ ಇರಲಿ, ಯಾವುದೇ ತೊಂದರೆ ಇದ್ರೆ ನಾನು ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಯಾವಾಗಲೂ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಇರ್ತೀನಿ ಅಂತ ಇವತ್ತಿನ ವೇದಿಕೆ ಪ್ರಮಾಣ ಮಾಡಿದ್ದೀನಿ. ಯಾವುದೇ ನಮ್ಮ ಕ್ಷೇತ್ರ ಆಗಲಿ, ಜಿಲ್ಲೆ ಆಗಲಿ, ಎಲ್ಲ ಕಡೆ ನಮಗೇನು ತೊಂದರೆ ಆದರೆ ದಯವಿಟ್ಟು ನನಗೆ ಫೋನ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಇಲ್ಲಂತಿಲ್ಲ. ಯಾವಾಗೂ ಒಂದು ಇಂಚು ಮನಸ್ಸಿನ ಇಕ್ಕೊಂಬುದನ್ನು ಫೋನ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ನಿಮ್ಮ ಜೊತೆ ಯಾವಾಗಲೂ ಇರ್ತೀನಿ, ನಿಮ್ಮ ಕಷ್ಟ ಸುಖದ ಭಾಗಿಯಾಗ್ತೀನಿ. ತಾವು ನನಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡಿ ಈ ಒಂದು ಅಧಿಕಾರಿ ಜವಾಬ್ದಾರಿ ತಾವು ಕೊಟ್ಟಿದ್ರಿ, ಅದಕ್ಕೆ ಸಿದ್ದರಾಮೇಶ್ ಎಲ್ಲ ಸಮಾಜದವರಿಗೆ, ಡಿ ಸಿ ಅವರೇ, ಶ್ರೀರಂತವ್ರೆ, ಎಲ್ಲ ಇಲ್ಲಮ್ಮ ಬಲ್ವೀರ್ ಸಿಂಗ್ ಲೇಔಟ್ ಬಾಜು ಎಲ್ಲ ಸಮಾಜದವರಿಗೆ ಕೂಡತ್ತೀರಿ. ಈ ಸಮಾಜ ಕೂಡ ಜಿಲ್ಲೆಯಲ್ಲಿ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಗಣನೀಯವಾಗದ. ಇವರಿಗೆ ಕೂಡ ಒಂದು ಒಂದು ಭವನ, ನಾವು ಇಲ್ಲೇ ನಗರ ಎಮ್ ಎಲ್ ಎ ಬೇರೆ ಮಂತ್ರಿನವರ, ನಾವು ಯಾವ ರೀತಿ ಲೆಟರ್ ಕೊಡ್ಬೇಕು, ಏನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು, ನಿಮ್ ಜೊತೆ ಇರ್ತೇವೆ. ರಹೀಮ್ ಖಾನ್ ಸಾಹ್ ಆಕೆ ಸಾಥ್ ರೈತೆ ಇನ್ಕುಯೇಖಮ್ ಭವನ್ ಯಾರ ಮನಸ್ಸು ಬಯಸ್ಬೇಡ್ರಿ. ಸಣ್ಣ ಪುಟ್ಟು ಜಗಳ ಆಡ್ಕೋಬೇಡ ಊರಾಗ, ಯಾವುದೇ ತೊಂದರೆ ಬೇರೆ ಬೇರೆ ಊರಿಗೆ ಮಾತಾಡ್ರಿ. ನಾನು ಎಲ್ಲ ಊರಾಗಿ ಮಾತಾಡ್ತೀನಿ. ಅದಕ್ಕೆ ನಮ್ಮ ಕ್ಷೇತ್ರ, ನಮ್ಮ ಜಿಲ್ಲೆ ಶಾಂತಿಯುತವಾಗಿರ್ಬೇಕಂತ ನನ್ನ ಬಯಕೆ ಅದ. ತಮ್ಮ ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಯಾವಾಗಲೂ ಭಾಗಿಯಾಗ್ತೀನಿ. ತಮ್ಮೆಲ್ಲರೂ ಒಳ್ಳೇದಾಗ್ಲಿ,
जय हिंद जय कर्नाटक। पाटील साहेब ಮಾತಾಡಿದ್ದಾರೆ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಒಂದು ತಾಸ್ ಟೈಮ್ ತಗೊಂಡಿದ್ದಾರೆ ಅವರು ಮತ್ತೆ ಡಾಕ್ಟರ್ ಶಾಲೇಂದರ್ ಅವರು ನಮ್ಮ ಎಂಎಲ್ಎ ಅವರು ಮಾತಾಡಿದ್ದಾರೆ ಇವತ್ತು ಒಳ್ಳೆ ರೀತಿಯಿಂದ ಶಿವಯೋಗಿ ಸಿದ್ದರಾಮೇಶ್ವರ ಅವರದು ಜಯಂತಿದು ಶುಭಾಶಯಗಳು ಹೇಳ್ತೇನೆ ಮತ್ತೆ ತಾವು ಎಲ್ಲರೂ ಚಿಕ್ಕ ಸಮಾಜದಿಂದ ಇರಬಹುದು ಆದರೂ ಮನಸ್ಸು ತಮ್ಮೆಲ್ಲರದು ತುಂಬಾ ದೊಡ್ಡದು ಇದೆ आप छोटे समाज से है लेकिन दिल बहुत बड़ा है स्टूडेंट्स युवकर याकंद्रे मुंदु तावु एनु कष्ट बिद्दरे आ कष्ट निम्म मक्कळु आगबारदु टेक्नोलॉजी सिस्टम जीवन एल्ल चेंज आगिबिट्टिदे तावु एनु केलस माडिद्रे निम्म मक्कळु माडलक्के आगल्ल अदु आ केलसानू इल्ला सुमार टेक्नोलॉजी चेंज आगिबिट्टिदे एल्ला मशीनरीज बंद बिट्टिदे अदर सलुवागि ओळ्ळे रीतियिंद अवरिगे एजुकेशन ओदिसबेकु सरकारदिंद हॉस्टल इदे पुस्तक इदे बुक्स इदे मोदलु निम्म कालनल्लि एनु इद्दिल्ल अल्लिंद जग हुडुक्स्रि अंद्रु नीवु स्वल्प ऐडेंटिफै माडबेकु एल्लि याव एरिया अंत सीएमसी नल्लि इल्ल जग सीएमसी अंद्रे बर सिटी बरतदे सिटी नल्ली जग इतनी तोर्सी इला जग सीएमसी अध्यक्ष मोहम्मद गोस होसबर हाकिदारे स्वल्प होराट इत स्वल नोड़ नोड़ नम इले जग इत सर मासी अंदर ना अद्र बे इतो याकंद्रे गए सुमार बेनिफिट्स बड़ोरी हण्मे बस फ्री नहीं हि हाँ देवस्थान हि सुमार हम गणस क्या बोलते गणस मकड़ केर मंटे ऐन हम बस नीले इला ती मन दुड को हम हम कष्ट बस कुंत डायरेक्ट हम तेलंगानी आलो फ्री आगे कर्नाटक तेलंगाना एरू कड़ी फ्री आगे तिरुपति नौकरी सभी तिंगे पेंशन टाइप सपोर्टिंग दुड को आर सरकार नमल एस सपोर्ट इतना स्वल्प मुंब अदर सल तमेल नानु शुभाशयते धन्यवाद हेतने हब शुभाशयते संक्रांति वे ऊटमी मत बेरे ऐन रात्रि धन्यवाद। हुमराबाद में श्री वीरभद्रेश्वर शल्य दहन कार्यक्रम की शुरुआत रविवार रात को हुई, जिसमें पालकी महोत्सव में विधायक डॉ. सिद्धलिंगप्पा पाटिल, विधान परिषद सदस्य डॉ. चंद्रशेखर पाटिल, पूर्व मंत्री राजशेखर और बीदर डीसीसी बैंक के उपाध्यक्ष अभिषेक पाटिल ने भाग लिया। इस मौके पर सैकड़ों श्रद्धालु भाग लेने के लिए उमड़े। विशेष संवाददाता की रिपोर्ट। मुख्यमंत्री सिद्धरामैया, डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार और गृहमंत्री डॉ. जी परमेश्वर सहित कर्नाटक के शीर्ष कांग्रेस नेता इम्फाल में भारत जोड़ो न्याय यात्रा के शुभारंभ के दौरान पार्टी नेता राहुल गांधी और एआईसीसी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ शामिल हुए। उनके मणिपुर आगमन पर राज्य के नेता काफी उत्साहित दिखे और मणिपुर कांग्रेस पदाधिकारियों ने उनका गर्मजोशी से स्वागत किया। सिद्धरामैया ने व्यक्तिगत रूप से राहुल गांधी का अभिवादन किया और राष्ट्रीय नेताओं के साथ मंच भी साझा किया। कर्नाटक एआईसीसी अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे का गृह क्षेत्र है, ग्रैंड ओल्ड पार्टी के लिए एक महत्वपूर्ण राज्य है। आंध्र प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री वाईएस राजशेखर रेड्डी की बेटी वाईएस शर्मिला सहित दक्षिण भारतीय राज्यों की कांग्रेस नेताओं की भागीदारी खड़गे के लिए एक झटका हो सकती है, जिन्हें हाल ही में इंडिया ब्लॉक प्रमुख के रूप में नियुक्त किया गया था। खासकर जब पार्टी जीत की उम्मीद कर रही है लोकसभा चुनाव में राज्य के इस समूह में अधिक सीटें। राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा का पहला चरण जो पूरे कर्नाटक में चला, कांग्रेस के नेताओं विशेषकर सिद्धरामैया और शिवकुमार के बीच एकजुट शक्ति के रूप में काम किया और विधानसभा चुनाव में 135 सीटों के साथ पार्टी की जीत में योगदान दिया। पूर्व मुख्यमंत्री सिद्धरामैया ने दावा किया है कि पीड़ितों को पैसे की पेशकश करके हावेरी नैतिक पुलिसिंग मामले को दबाने की कोशिश की जा रही है। सरकार को इस घटना की जांच के लिए एक विशेष जांच दल का गठन करना चाहिए, क्योंकि मुख्यमंत्री सिद्धरामैया सोमवार को हावेरी का दौरा करेंगे, इसलिए भाजपा को उम्मीद है कि वह इस संबंध में कोई घोषणा करेंगे। यह घटना 7 जनवरी को हुई, जब लोगों का एक समूह हावेरी जिले के हंगल में एक होटल के कमरे में घुस आया
और वहां रह रहे एक अंतरधार्मिक विवाहित जोड़े के साथ मारपीट की। भाजपा नेता ने आरोप लगाया कि पुलिस इस मामले को बंद करने के लिए दंपति को पैसे की पेशकश कर रही है। उन्होंने कहा, स्थानीय पुलिस को भाजपा महिला प्रतिनिधिमंडल के हावेरी दौरे की जानकारी मिलने के बाद जांच की आड़ में उसे सिरसी ले जाया गया। विधायक बसवराज शिवनार ने हावेरी महिला परामर्श केंद्र में रह रही बलात्कार पीड़िता को 50,000 रूपए सौंपे हैं। विधायक ने शनिवार को सेंटर का दौरा किया और कहा कि सरकार मामले को गंभीरता से ले रही है और दोषियों को कानून के मुताबिक सजा दी जाएगी। बीजापुर शहर के नई सड़क मुश्ताक होटल के पास स्थित मेडिकल शॉप में चोरी हुई है। चोरी की वारदात सीसीटीवी में कैद हो गई, जहां देखा जा सकता है कि किस तरह से चोर दुकान में घुसकर चोरी कर रहा है। शहर के गांधी चौक पुलिस थाना में मामला दर्ज किया गया है और पुलिस मामले की जांच में जुटी है। विजयपुर से फेरोज शेख की रिपोर्ट। वेलकेयर मेडिकल न्यू रोड बस स्टैंड के पास में 3:15 बजे चोरी हुआ है दुकान। तो मैं सुबह उठ के कैमरा चेक कर रहा था तो शटर आधा था, ऐसा क्यों है बोल के मैं आगे चेक किया तो पता चला कि दुकान चोरी हुआ है। अंदर जाके ड्रॉ वगैरह चेक किया तो पूरा कैश चोरी हुआ है। 50,000+ था कैश मेरे पास में, और मैं अभी तक ऐसे कभी नहीं हुआ, ये फर्स्ट टाइम है। और पुलिस स्टेशन जाके कंप्लेंट देके आए, अभी तक पुलिस आई नहीं है। रुकते हैं छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद, 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवाल, और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, देखते हैं समाचार। दिल्ली में घने कोहरे के कारण फ्लाइट सेवाओं पर भारी असर पड़ रहा है। रोजाना फ्लाइट लेट हो रही है या फिर डायवर्ट हो रही है। इसी बीच विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सोमवार को निकट भविष्य में स्थिति को कम करने के लिए उठाए जा रहे कदमों को साझा किया। उन्होंने लोगों को यह भी आश्वासन दिया कि सभी हितधारक कोहरे से संबंधित प्रभाव को कम करने के लिए 2400 घंटे काम किया जा रहा है। मंत्री सिंधिया ने एक्स हैंडल पर ट्वीट कर बताया कि दिल्ली में रविवार को घना कोहरा देखा गया। इसकी वजह से सुबह 5 बजे से 9 बजे के बीच दृश्यता शून्य तक पहुंच गई। इसकी वजह से दिल्ली एयरपोर्ट पर अधिकारियों CAT-3 रनवे पर भी कुछ समय के लिए संचालन बंद करने के लिए मजबूर होना पड़ा। सिंधिया के अनुसार नागरिक उड्डयन महानिदेशालय DGCA प्रतिकूल मौसम के कारण उड़ान रद्द होने को और देरी के मद्देनजर असुविधा को कम करने के लिए बेहतर संचार और यात्रियों की सुविधा के लिए एयरलाइंस के लिए एक SOP मानक संचालन प्रक्रिया जारी करेगा। रविवार को घने कोहरे के कारण दिल्ली हवाई अड्डे पर परिचालन काफी प्रभावित रहा, जिसके चलते कई उड़ानों का मार्ग बदलना पड़ा, कई उड़ानों को रद्द करना और कई उड़ानों के आवागमन में देरी हुई। सिंधिया ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर एक पोस्ट में कहा कि सभी हितधारक कोहरे से संबंधित प्रभाव को कम करने के लिए 2400 घंटे काम कर रहे हैं। रविवार को दिल्ली हवाई अड्डे पर इंडिगो के विमान में एक यात्री द्वारा पायलट पर हमला किए जाने की पृष्ठभूमि में मंत्री ने कहा कि खराब व्यवहार अस्वीकार्य है। उन्होंने कहा, खराब व्यवहार की घटनाएं अस्वीकार्य हैं और इससे मौजूदा कानूनी प्रावधानों के अनुरूप सख्ती से निपटा जाएगा। महाराष्ट्र की राजनीति में एक बार फिर से भूचाल आने वाला है। असली शिवसेना को लेकर विधानसभा के स्पीकर राहुल नार्वेकर के फैसले के खिलाफ उद्धव ठाकरे सुप्रीम कोर्ट पहुंच गए हैं। उन्होंने स्पीकर के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की है। याचिका में उद्धव ठाकरे ने कहा कि स्पीकर का यह फैसला गलत है, जिसमें कहा गया है कि एकनाथ शिंदे गुट के पास विधायकों की संख्या ज्यादा है और पार्टी के संविधान के अनुसार एकनाथ शिंदे ही असली शिवसेना के नेता हैं। बता दें कि स्पीकर के फैसले के बाद ही पूर्व CM उद्धव ठाकरे ने कहा था कि हम जनता को साथ लेकर लड़ेंगे और जनता के बीच जाएंगे। उन्होंने कहा कि स्पीकर का जो आदेश आया है वह लोकतंत्र की हत्या है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले का भी अपमान है। सुप्रीम कोर्ट ने साफ कहा था कि राज्यपाल ने अपने पद का दुरुपयोग किया और गलत किया है। अब हम इस लड़ाई को आगे भी लड़ेंगे और हमें सुप्रीम कोर्ट पर पूरा भरोसा है। सुप्रीम कोर्ट जनता और शिवसेना को पूरा न्याय दिए बिना नहीं रुकेगा।
श्री राम जन्मभूमि मंदिर ट्रस्ट के सचिव चंपत राय ने बताया कि 22 जनवरी को होने वाले प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम की सभी तैयारियां पूरी हो चुकी हैं। उन्होंने बताया कि 16 जनवरी से प्राण प्रतिष्ठा से पहले होने वाले पूजन शुरू हो जाएंगे। इसके साथ ही 18 जनवरी को मूर्ति मंदिर के गर्भगृह में पहुंच जाएगी। चंपत राय ने बताया कि मूर्ति पत्थर की है और मूर्ति का रंग काला है। प्राण प्रतिष्ठा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों होगी और उस समय गर्भगृह में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल, आरएसएस के सरसंघचालक मोहन भागवत और राम जन्मभूमि के मुख्य पुजारी आचार्य सत्येंद्र दास मौजूद रहेंगे। इसके साथ ही इस कार्यक्रम में देश की सभी विधियों का पारंगत लोगों को इस कार्यक्रम में बुलाया गया है। इसमें राजनीति, अधिकारी, न्यायपालिका, वैज्ञानिक, खिलाड़ी, संगीतकार, संत महात्मा, कार सेवा के दौरान अपने प्राण न्यौछावर करने वालों के परिजन व तमाम जन इस कार्यक्रम में हिस्सा लेंगे। इस अनुष्ठान को 121 आचार्य कराएंगे। चंपत राय ने बताया कि प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम 12:20 पर शुरू होगा और यह 1 बजे तक संपन्न हो जाएगा। इसके बाद पीएम मोदी, सीएम योगी और मोहन भागवत अपने मनोभाव व्यक्त करेंगे। यह कार्यक्रम लगभग 65 से 75 तक चलेगा। अब रुकते एक और छोटे से ब्रेक के लिए, जल्द लौटेंगे ब्रेक के बाद। हिंदुस्तान के हर कोने में हम हैं मौजूद। 24 घंटे हालात पर गहरी नजर, खबरों से जुड़े चुपते सवाल, और आपको दिखाता है धार्मिक, सामाजिक, राजनीतिक, लोकल और इंटरनेशनल न्यूज की सबसे बेहतर कवरेज, जो आपको रखती है हर पल बाखबर। देश और दुनिया भर की खबर के लिए देखते रहें केपी न्यूज 24/7। ब्रेक के बाद स्वागत है आपका, देखते हैं समाचार। तमिलनाडु के अवनियापुरम में जलीकट्टू के दौरान 2 पुलिसकर्मियों सहित 45 लोग घायल हो गए। 9 लोगों की हालत गंभीर बताई जा रही है, जिन्हें इलाज के लिए मदुरई के सरकारी राजाजी अस्पताल में रेफर किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार तमिलनाडु में फसल कटाई का त्यौहार पोंगल मनाया जा रहा है। वहीं मदुरई जिले के अवनियापुरम में सोमवार को सांडों को काबू करने का खेल जलीकट्टू शुरू हुआ। इसमें 40 से ज्यादा लोग घायल हो गए। इससे पहले तमिलनाडु के पुदुकट्टई में 29 लोग घायल हुए थे। बता दें कि जलीकट्टू के आयोजन के लिए 1000 सांडों और 600 लोग सांड वश में करने वाले को पंजीकृत किया गया है। यह सोमवार सुबह 8 बजे शुरू हुआ और अगले 3 दिनों तक आयोजन किया जाएगा। राज्य भर में लोगों ने समृद्धि के प्रतीक के रूप में चावल और गुड़ से बना मीठा पकवान पोंगल तैयार करके शुभ तमिल महीने थाई की शुरुआत। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में 2018 में हुए अंकित सक्सेना मर्डर मामले में अदालत ने 3 लोगों को दोषी ठहराया था। इस मामले पर आज सुनवाई होनी थी, लेकिन 30,000 कोर्ट में यह सुनवाई टल गई। इस मुद्दे पर अगली सुनवाई अब 31 जनवरी को होगी। कोर्ट ने दोषियों और अभियोजन पक्ष के वकील को हलफनामा दाखिल करने के लिए समय दिया है। कोर्ट में दोषियों के वकील ने मामले की मीडिया रिपोर्टिंग पर भी सवाल उठाया और इस पर रोक लगाने की मांग की। अभियोजन पक्ष के वकील ने दोषियों के वकील की दलील का विरोध किया। कोर्ट ने दोषियों के वकील से नया आवेदन दाखिल करने को कहा। अभियोजन पक्ष के वकील ने कहा कि कन्वेक्शन का आदेश मीडिया में चलाया गया, जो एक पब्लिक डॉक्यूमेंट है। बता दें कि साल 2018 में पश्चिम दिल्ली के रघुबीर नगर में एक मुस्लिम लड़की से प्रेम करने के कारण अंकित सक्सेना की हत्या गला काट कर कर दी गई थी। इस मामले में अदालत ने विशेष समुदाय की लड़की की मां शहनाज बेगम, पिता अकबर अली और मामा मोहम्मद सलीम को दोषी ठहराया है। अदालत ने इस मामले पर कहा है कि अभियोजन पक्ष ने कोर्ट ने यह साबित किया है कि विशेष समुदाय की लड़की से प्रेम करने के कारण अंकित की हत्या की गई। रूस इन दिनों यूक्रेन से जंग लड़ रहा है। इस जंग को अगले महीने 2 साल होने को है। लंबी जंग के बीच उस पर पश्चिमी देशों ने आर्थिक प्रतिबंध लगा दिए हैं। अपनी इकोनॉमी से जूझ रहे रूस के हाथ एक बड़ा सोने का खजाना लग गया है। प्रतिबंध झेल रहे रूस को अपने सुदूर पूर्वी इलाके में सोने की बड़ी खदान मिल गई है। खुद रूस ने इस सबसे बड़ी सोने की खदान मिलने की घोषणा की है। यह खदान पूर्वी संघीय इकाई चुकोटम में स्थित है। रूस का बड़ा दावा है कि इस खदान में 100 टन से ज्यादा मात्रा में सोने का भंडार मौजूद है। ऐसा माना जा रहा है कि 1991 में सोवियत संघ के पतन के बाद यह रूस में सोने की सबसे बड़ी खोज है। सोने की इस बड़ी खदान मिलने को रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन के लिए सबसे बड़ी राहत की खबर मानी जा रही है, क्योंकि रूस पिछले करीब
दो सालों से यूक्रेन से जंग लड़ रहा है। इस दौरान उसे काफी आर्थिक नुकसान उठाना पड़ा। वहीं पश्चिमी देशों ने अलग उस पर प्रतिबंध लगा रखा है। ऐसे में प्रतिबंधों और जंग का सामना कर रहे पुतिन के देश रूस को इस खदान के मिलने से बड़ी राहत और खुशी मिली है, क्योंकि यह सोने की खदान की खोज बड़ी अहम मानी जा रही है। उत्तर कोरिया ने एक बार फिर बड़ा मिसाइल परीक्षण किया है। यह मिसाइल हाइपरसोनिक मिसाइल है जो हथियार युक्त ठोस ईंधन वाली है। एक बार फिर इस बड़े मिसाइल परीक्षण से अमेरिका, जापान और दक्षिण कोरिया के होश उड़ गए हैं। उत्तर कोरिया लगातार मिसाइल का परीक्षण करके इलाके में अपना दबदबा बनाना चाहता है। तानाशाह किंग जोंग के उत्तर कोरिया द्वारा किए जा रहे लगातार परीक्षण से जापान और पड़ोसी देश दक्षिण कोरिया चिंतित है। उत्तर कोरिया अपने मिसाइल परीक्षणों के माध्यम से अमेरिका को भी परोक्ष रूप से अपने तेवर दिखा रहा है। उत्तर कोरिया ने सोमवार को कहा कि उसने हाइपरसोनिक वारहेड से युक्त एक नई ठोस ईंधन मध्यवर्ती दूरी की मिसाइल का परीक्षण किया है। उत्तर कोरिया का कहना है कि यह मिसाइल क्षेत्र में दूरस्थ अमेरिकी लक्ष्यों पर हमला करने के लिए खास तौर पर डिजाइन की गई है। यह मिसाइल अधिक शक्तिशाली है और लक्ष्यों पता लगाकर पीछा करती है। फिर से एक नजर आज की सुर्खियों पर। बीदर में आज श्री शिव योगी सिद्धेश्वर जयंती धूमधाम से मनाई गई। सिद्धरामैया, डीके शिवकुमार, खड़गे इम्फाल में राहुल से जुड़े। हंगल मॉडल पुलिसिंग मामले को दबाने की कोशिश, पूर्व सीएम बोमे ने लगाया आरोप। कोहरे की वजह से लेट हो रही फ्लाइट को लेकर मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का बड़ा बयान। स्पीकर के फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट पहुंचे उद्धव ठाकरे, कहा असली शिवसेना को लेकर दायर की याचिका। केपी न्यूज के बुलेटिन में आज इतना ही। देखते रहिए केपी न्यूज 24/7। धन्यवाद।